तो इस लड़के की गर्लफ्रेंड ने आज इसे चैलेंज किया था, अगर तुमने मुझे डरा दिया तो मैं तुम्हें सारी ज़िंदगी गिफ्ट दूंगी। तो दोस्तों ये लड़का भी ठान लेता है और कोयले का टुकड़ा लेकर चला आता है और रोड पर डिज़ाइन बनाने लगता है और गजब की डिज़ाइन बनाकर 3D तैयार कर देता है। उसके बाद कहता है कि आज मैं ऐसी डिज़ाइन बनाऊंगा जिसे देखने के बाद ये डिज़ाइन देकर तो वो गिफ्ट देने पर मजबूर हो जाएगी। आगे लड़की के साथ जो हुआ देखने से पहले जय श्री राम बोल के वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लें और कमेंट बॉक्स में जय श्री राम लिखें। फाइनली वो लड़का छुप जा कर देखता है, तभी उसकी गर्लफ्रेंड वहाँ आ जाती है और उस गड्ढे को देखकर रोड के बीचों बीच फिर वह साइड से होकर निकल जाती है। उसके बाद उसका डॉगी भी वहाँ आ जाता है और वो भी देखता हुआ फिर उसके बाद